दोस्तों, यह हर्रा का पेड़ है। इसका पेड़ जंगलीय क्षेत्रों में 40-50 फीट ऊंचे मोटे तने और अनेकों डालियों लिए खड़े मिलेंगे। इसे हमारे आयुर्वेदिक ग्रंथों में हर्रा पेड़ के नाम से जाना जाता है। इसके फूल गुलाबी रंग के छोटे छोटे गोल गोल होते हैं और फलियां गुच्छों में लगते हैं। इसे हरी तकी भी कहा जाता है। प्राकृतिक आयुर्वेदिक औषधियों में इसकी गिनती की जाती है और इसका उपयोग विभिन्न रोगों को दूर करने हेतु किया जाता है। आज हम इस वीडियो में इसी के उपयोग विधि और फायदों के बारे में बताने वाले हैं, तो पूरी जानकारी जानने के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखिए दोस्तों। और फायदे बताने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कीजिए और देखिए चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को, ताकि हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। इसका मुख्य उपयोग त्रिफला चूर्ण बनाने के एक घटक के रूप में किया जाता है। त्रिफला चूर्ण अर्थात 3 फलों का चूर्ण होता है, जिसमें हरा, बहरा, आंवला का चूर्ण होता है। खाए हुए भोजन को पचाने में त्रिफला चूर्ण का उपयोग होता है। इसका दूसरा उपयोग है सूखी खांसी को दूर करने के लिए। इसकी कुछ फलियों को अंगार में भून लें और बारीक पीस कर चूर्ण बना लें और उसमें स्वाद अनुसार काला नमक भी मिला लें और इस चूर्ण को हरड़ चूर्ण कहेंगे। और हरड़ चूर्ण को मुंह में रख कर चूसते रहें। ऐसा करने से खांसी बहुत जल्द ही ठीक हो जाती है। खांसी को ठीक करने के लिए यह बेहतरीन दवा है और इसे घर पर भी आसानी से बनाकर उपयोग किया जा सकता है। इसका तीसरा उपयोग है चोट लगे हुए या फिर कटे हुए अंगों पर अथवा सूजन आने पर फलियों के छिलके का चूर्ण बना लें और उसमें हल्दी का चूर्ण मिला लें और चूर्ण को थोड़ा सा पानी के साथ हल्का गर्म करें और उतार कर गुनगुने हालात में सूजन वाले स्थान पर लेप करें, तो पतली पट्टी करने वाले कपड़े से कसकर बांध दें और 2-3 दिन तक ठंडे पानी से भीगने से बचें। ऐसा करने से सूजन कम हो जाएगा और दर्द भी नहीं रहेगा। तो यही थी हर्रा से होने वाले फायदों के बारे में जानकारियाँ। आज की ये वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं एक नई जानकारी वाली नई वीडियो के साथ। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद।